बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ग्रीन पूल की तरफ से आप तमाम भाइयों दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। मेरे प्यारे दोस्तों, इसका रीस्टार्ट नहीं है कंप्रेसर का ना, ये हेलमेट है और ये 115 का सेट है। तो इसका रीस्टार्ट बनाएंगे और फिर उसके बाद इसको कलर करके आपको दिखाते हैं, बिल्कुल ओरिजिनल हालत में नहीं आएंगे। इसकी कटिंग हो गई है और इसका ये मफलर दिखाओ, ये टूटा हुआ है। ठीक है, दिखाओ अंदर, देखो ये मफलर गिरा हुआ इधर लगता है मफलर। अब इसको ये चेंज करेंगे, गेजिंग करेंगे और इंशाल्लाह इसको यहाँ पे वेल्डिंग करके इंजन बना के